वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप घर पर मॉडल ट्रेन के व्हील्स बना सकते हैं। तो देखिए इस वीडियो को। सब्सक्राइब कीजिए मिनिएचर व्हीकल इंडिया चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो पहले आप इस तरह का एक टीन का टुकड़ा लीजिए। इस पर आप एक सर्कल बना लीजिए। इस तरह से किसी भी गोल चीज से आप उस सर्कल को बना सकते हैं। जितना आप ट्रेन के व्हील के साइज रखना चाहते हैं उसी के हिसाब से आप गोल बना सकते हैं। इस तरह से ये जो गोल बना है, देखिए इसको अब हम कट कर लेंगे। तो कट करने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा। इसको हम इसके बीच में बीचों बीच एक डॉट बना लेंगे और इसमें एक होल करेंगे। देखिए ये होल बन चुका है। उसके बाद इस तरह का एक लोहे की कट्टी लेंगे और इसको किसी भी गोल सिलिंड्रिकल शेप का कोई भी चीज से हम उसको लपेट लेंगे। इस तरह से लपेट दीजिए। ये ठीक से होने के बाद इसको मोड़ने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। तो इसको हम जो काटे थे, जो गोल काटे थे, उस पर हम इसको चिपकाएंगे। चिपकाने के लिए मैं यूज करूँगा सुपर ग्लू का। इससे अच्छे से चिपकता है, तो उसको चिपकाते हैं। इसको इस तरह से चिपका देंगे सुपर ग्लू की मदद से। देखिए हमारा ये मॉडल ट्रेन का व्हील कुछ इस तरह तक बन चुका है। इसी तरह हम दूसरा व्हील भी बनाएंगे। दूसरा व्हील बनाने के बाद एक तार की मदद से इसको जोड़ेंगे। देखिए कि आप कैसे इसको जोड़ सकते हैं। तो इस तरह से दोनों व्हील्स को इसी सुपर ग्लू की मदद से एक रोड के बीच में इस तरह से चिपकाना है आपको। तो आपका एक व्हील बन चुका है। इसी तरह से दो, ये थोड़ा मैंने बड़ा बनाया है क्योंकि आपको समझाने के लिए। ये छोटा व्हील है। इस तरह से दो बनाने के बाद आप एक ट्रॉली बना सकते हैं। मतलब बोगी होता है जो रेलवे का, इस तरह से बना सकते हैं। तो देखिए ये कैसे व्हील बनाया है। तो अगर आप इस तरह की वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि इस तरह की वीडियो और भी लोगों तक पहुंच सके। तब तक के लिए धन्यवाद।